प्रिय दर्शकों किन्नरों के आशीर्वाद को इतना महत्व क्यों दिया जाता है क्या इसके पीछे की कोई कहानी है किन्नरों को लेकर अक्सर हमारे समाज में एक जिज्ञासा बनी रहती है शादी ब्याह आदि शुभ कार्यों के अवसर पर घरों में नेक मांगने आने वाले किन्नरों को लेकर अक्सर मन में यह सवाल उठता है कि आखिर ये कहाँ रहते हैं इनके देवी देवता कौन होते हैं आखिर लोगों को आशीर्वाद देने की शक्ति उन्हें कहां से मिली और किसने दी ऐसे कई सवाल हैं जो अक्सर हमारे मन में उठते हैं इन सभी सवालों के जवाब जानने से पहले आइए जानते हैं कि क्या त्रेतायुग में भगवान राम के समय में भी इस पृथ्वी पर मौजूद थे किन्नर राम से मिला था आशीर्वाद मान्यता है कि प्रभु श्री राम जब चौदह वर्ष का वनवास काटने के लिए अयोध्या छोड़ने लगे तब उनकी प्रजा और किन्नर समुदाय भी उनके पीछे पीछे चलने लगे थे तब श्री राम ने उन्हें वापस अयोध्या लौटने को कहा लंका विजय के पश्चात जब श्री राम चौदह साल वापस अयोध्या लौटे तो उन्होंने देखा बाकी लोग तो चले गए थे लेकिन किन्नर वहीं पर उनका इंतजार कर रहे थे उनकी भक्ति से प्रसन्न होकर प्रभु श्री राम ने किन्नरों को वरदान दिया कि उनका आशीर्वाद हमेशा फलित होगा तब से बच्चे के जन्म और विवाह आदि मांगलिक कार्यों में वे लोगों को आशीर्वाद प्रदान करते हैं कभी भी भूलकर किन्नर समुदाय की बदुआ मोल लें, क्योंकि ऐसा होने पर तमाम तरह की विपत्ति का सामना करना पड़ता है बुजुर्ग लोग भी बता गए हैं कि यदि आप खुश न कर सके तो कभी उन्हें नाराज न करें शास्त्रों के अनुसार यदि कोई व्यक्ति किन्नरों का अपमान करता है या उनका मजाक उड़ाता है तो उसे अगले जन्म में किन्नर बनना पड़ता है और ऐसा ही अपमान सहना पड़ता है दर्शकों माना इस बात का कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है फिर भी किसी के विचित्र रूप का अपमान करना तो गलत है ही यह उनका अपना चुनाव नहीं था कि वे किन्नर बनकर इस दुनिया में आते यदि आपके घर या दुकान में किन्नर आए तो उसे अपनी क्षमता के हिसाब से दान करने के बाद बोले फिर आइएगा कितना दुखद है कि किन्नर होते इंसान हैं, किंतु इंसान जैसा व्यवहार और मान इनको सारी जिंदगी नहीं मिल पाता पहले इनकी जीविका का एकमात्र साधन समाज में मांगलिक कार्यों से प्राप्त उपहारों से होता था परिवार में बच्चों की संख्या कम होने के कारण जन्म और विवाह की दर में कमी आई जिसके कारण इनको भीख मांगकर अपनी गुजर बसर करनी पड़ रही है हमारे बेटे के जन्म पर दो किन्नर आशीर्वाद देने आए थे उनकी एक बात मेरे दिल को छू गई हम खुद इतने बदनसीब हैं कि हम अपने खुद के घर नहीं बसा सकते लेकिन हमारे आशीर्वाद को घर घर में कितना महत्व दिया जाता है समझ में नहीं आता कि कुदरत ने हमें ऐसा क्यों बनाया कोई बात नहीं नसीब अपना अपना तेरा बेटा जुग जुग जिए तेरे कुल का नाम रोशन करे दर्शकों मैं भावुक हो गया जब मैंने अपनी सासू जी की तरफ देखा तो उनकी आंखों में भी आंसू थे हमने उनको उम्मीद से ज्यादा देकर विदा किया एक कसक सी मन में रह गई कि नीति की यह क्या विडंबना है दर्शकों किन्नरों के उत्थान के लिए इनकी शिक्षा और अधिकारों के प्रति शासन की जागरूकता की बहुत जरूरत है साथ ही हम सभी को इनके प्रति संवेदनशील होने की भी आवश्यकता है जिससे इंसान होने पर भी इनको इंसानों की उपेक्षा व अपमान का दंश न झेलना पड़े दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और आप हमारे चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आपके एक लाइक से ही हमें प्रेरणा मिलती है और हम मोटिवेट होते हैं धन्यवाद